إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي امين يا رب العالمين اس آیہ کریمہ میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی آپ ان کے سامنے یہ بات واضح کر دیں کہ میرا راستہ یہ ہے قل هذه سبيلي ادعو الى الله میں صرف اور صرف اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں کسی قوم کسی قبیلے کسی خاص نسل کی طرف میری دعوت نہیں سابقہ رسولوں کی دعوت الی بنی اسرائیل تھی یہ ایسی دعوت نہیں ہے انا ارسلنا کا کافتا للناس ہم نے آپ کو تمام نو انسانیت کے لیے بھیجا کسی خاص قوم کی تخصیص نہیں اس میں اور میری دعوت کسی خاص قوم کی طرف نہیں ہے کسی خاص قوم کو کسی دوسری قوم پر لادنا مقصود نہیں ہے ادعو الی اللہ ہم خطبے میں کہا کرتے ہیں کہ وداعین الی اللہ باذنہ وہ اللہ کی طرف دعوت دینے والے ہیں اللہ کے اذن سے اللہ نے حکم دیا ادعو الی سبیل ربک اللہ نے حکم دیا جب تک اللہ نے حکم نہیں دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام نہیں کیا یعنی کہ آپ کی یہ کوئی ذاتی اپچ نہیں تھی ایک بندہ ہوتا ہے نا اس کے اندر جینیٹیکلی لیڈرشپ ہوتی ہے اور وہ جہاں بیٹھتا ہے جس مجمع میں مجمع لوٹ لیتا ہے کوئی نہ کوئی موضوع چھیڑ کر جاتے کمانڈ اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے حضور ایسے نہیں تھے حضور میں شائنس تھا حیا تھی آپ مجمع میں نہیں بیٹھا کرتے تھے کہیں نہیں لکھا آپ کے اعلان نبوت سے پہلے کہ آپ فلاں مجمع میں بیٹھے ہو تو شعر و شاعری ہو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آپ کو ملے گا حضور کے بارے میں نہیں ملے گا حضور اپنی ذات سے کام رکھنے والی شخصیت پھر جب 3 سال تک آپ کو کہا گیا انذر عشیرتک الاقربین آپ اپنے قریبی رشتہ داروں پہ کام کریں آپ 3 سال تک حضور نے صرف رشتہ داروں میں کام کی دوسرے کسی بندے کو مخاطب نہیں کی دعوت دی ان کو دعوت پہ بلایا کہا کہ وہ چلے گئے پھر دعوت پہ بلایا تو انہیں کہا کہ کھانا کھا کے جانا نہیں آپ ذرا تشریف رکھیے گا مجھے آپ سے کوئی بات کرنی ہے پھر ان سے بات رکھی ان کے سامنے تو کہنے کا مقصد یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی اپچ نہیں تھی کہ بنو ہاشم کو لاد دیا جائے باقی قریش کے قبیلوں پر ایسا نہیں یہ صرف خالص اللہ کی طرف دعوت تھی دوسری قوموں کے لیے دوسرے مذاہب کے لیے یہ کہ اللہ پاک نے آپ سے کہا سورہ حج میں لکل امت ان جعلنا منسکن ہم ناسکوہ ہم نے ہر امت کے لیے مناسک مقرر کیے تھے وہ امت مناسک کر ہم ناسکو اللہ گواہی دے رہے وہ فالو کر رہے ہیں ان کو وہ مناسک ادا کر رہے ہیں فلا ينازعنك في الامر
इस मामले में आप कोई तनाज़ा मत खड़ा करें कि हमारी नमाज तुम्हारी नमाज से मुख्तलिफ है और हमारा ज़कात का नसाब मुख्तलिफ है, फलां हमने उन पर मुकर्रर ही मुख्तलिफ किया है, तो हम पर मुख्तलिफ किया। ये तनाज़े की वजह नहीं है, तुम इसलिए उनसे अफजल नहीं हो कि तुम इतनी नमाजें पढ़ते हो और इतनी रकतें पढ़ते हो, ये बात नहीं। तुम्हारी अफजलियत यह है कि तुम तौहीद पे कायम हो, जिस दिन तुमने ये छोड़ दिया तुम दूसरी कौमों की तरह हो जाओगे। फला युनाज़िउन्नक फिल अम्र वद्उ इला रब्बिक, ये रब को छोड़ गए हैं, इन्हें रब की तरफ दावत। बाकी नमाजें सर उसी तरह, हमारे यहाँ देख लें जहाँ भी इख्तलाफ है, नमाजें रोज़े हर फिरका कर रहा है, हज पे भी जाते हैं, कोई इख्तलाफ नहीं है मनासिक में, रोज़े रख रहे हैं, रोज़े खोल रहे हैं, तनाज़ा कहाँ है? तौहीद पे तनाज़ा हो जाता है। उद्उ इला रब्बिक, रब की तरफ दावत है। कुल हाज़ी सबीली अदउ इलल्लाह, अल्लाह की तरफ दावत देते। इसी तरह बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि आप दावत देते हैं और आपकी अना जो है वो उसको अल्लाह की दावत के तौर पे नहीं, अपने आर्डर के तौर पे देती घर में। उस वक्त अगर किसी बात पर अमल नहीं करते घर वाले, औलाद नहीं करती, बीवी नहीं करती, बहन भाई नहीं करती, तो बंदे में शदीद रिएक्शन पैदा होता है, अपनी ज़ात पर वो हमला समझते हैं, उसकी अना अर्ट होती है, किसने मेरी बात नहीं मानी, मैंने इसको इतना खिलाया, मैंने इतना पिलाया, मैंने ये किया, ये नहीं कहता खुदा ने इसको इतना किया। दायन इलल्लाह बिइज़्निही, हुजूर अपनी जाती दावत नहीं दे रहे थे, हुजूर ने कुफार की रिजेक्शन को अपनी जाती इंसल्ट नहीं समझा, इसीलिए दिल में कभी उनके खिलाफ इनाद नहीं आया, दुआ किया हमेशा, अल्लाह ये नहीं जानते, ये भटक गए, मेरी कौम नहीं जानती, अल्लाह तू जानता तो आई, अनपढ़ इन्हें पहले कोई किताब नहीं मिली, अल्लाह इन पर रहम फरमा। ऐसे होता है, हम तो कहते हैं कि जी जो हमारी मुखालफत करे उसको मिटा दिया जाए। तो घर में अक्सर क्लैश इसीलिए हो जाता है कि जी मेरी बात नहीं मानेगी, मैं घर का बड़ा हूँ, मेरी बात नहीं मानेगी। हालांकि घर में भी जो है वो अल्लाह की तरफ दावत देनी चाहिए, अल्लाह को ही बड़ा बनाना चाहिए, वो रब्बा का फकब्बिर, अल्लाह यूँ कहता है, अल्लाह यूँ कहता है, अल्लाह यूँ कहता है। जब हम ये करेंगे तो पता चलेगा कि भाई फलां बंदा जो है वो एक गलती कर रहा है, उसमें खामी है, उसमें ऐब है, लेकिन क्या हमारे अपने अंदर नहीं? हमने कितनी जगह चुपके से अल्लाह की नाफरमानी नहीं कर रही? दूसरे बंदे को हम देखते हैं कि वो गाड़ी जो है वो रिवर्स में नो एंट्री में दाखिल कर रहा है, हम देखते हैं दाएं में कुछ उड़ता तो नहीं यार इसको पकड़े, और हम खुद ऐसा नहीं करते, हम भी जहाँ दाव लगता है लगा लेते हैं। इसी तरह अल्लाह के साथ भी हम करते हैं, बहुत सारी गलतियाँ हम करते हैं, नाफरमानी के बावजूद वो हमें चलने दे रहे हैं। यही बात अल्लाह पाक ने कही है ना, इन्ना मा अमवालुकुम औलादुकुम फितना, हमारी माल तुम्हारा औलाद फितना। उससे पहली आयत में फरमाया या अय्युल्लज़ीना आमनू इन्ना मिन अज़वाजिकुम औलादिकुम अदुव्वुल लकुम, देखो इनकी मोहब्बत कहीं तुम्हें डुबो ना दे, इन्हें दुश्मन समझ के डील करो, यानी इनकी जो भी तजवीज़ आए उसको ये देखा करो कि कहीं से अल्लाह की हद तो नहीं टूट रही, ऐसा ना कि उनकी मोहब्बत में अंधाधुंध तुम एक्शन ले रहे हो। ना साथ बीवी बैठी हुई, बंदा गाड़ी चला रहा है, वो कहते हैं यहीं से टर्न कर लें, ऑटो उसने दे दिया, अभी तो आपका काम है ना कि यहाँ से टर्न मना है भाई, उसकी मोहब्बत में जूँ ही आप घुमा लेंगे, या यूँ ये कि आपका जो फास्ट ट्रैक है वो खाली नहीं है, गाड़ी पीछे से गोली की तरह आ रही है, लेकिन आप कहते हैं कि बीवी की अतात करना भी ज़रूरी है, आपने जूँ ही घुसाई पिछले ने मार दी, यार मेरा कसूर नहीं, बीवी ने कहा था कि यहाँ से टर्न कर लो, बीवी कहती रहेगी, माँ बाप कहते रहेंगे, औलाद कहती रहेगी, ये आपका काम है ये देखना कि ये रूल्स के मुताबिक है या नहीं। ये वो दुश्मनी है, लेकिन फिर क्या हुआ, यानी जो हम कहते हैं, जो हमारा जुमला होता है वो ये होता है कि तुम्हारी औलाद, तुम्हारी बीवी और तुम्हारी औलाद में से कोई तुम्हारे दुश्मन है, फहज़रू खबरदार रहा करो, उनकी बातों को चेक किया करो, वो अल्लाह के रूल्स के खिलाफ तो नहीं। इस सिलसिले में दो सूरतें बड़ी मशहूर हैं और दोनों आयली ज़िंदगी की दो इंतहाओं को वाज़े करती हैं, एक सूरह तलाक और एक सूरह तहरीम, दोनों जोड़ा हैं। एक तहरीम है कि बीवी की मोहब्बत में कोई चीज़ ऐसी कर लेना कि जो अल्लाह ने नहीं कही, एक तलाक है नफ़रत और अदावत की, वो कि जहाँ अल्लाह की हदें टूटती हैं, या गुस्से में तोड़ता है इंसान,
یہ سورہ طلاق میں منع کیا گیا واتق اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کر. سورہ تحریم میں محبت میں ٹوٹی ہے، وہاں بھی خبردار کی ہے. تو یہاں یہ کہنے کے بعد کہ یہ تمہارے دشمن خبردار رہا کر، اس کے بعد کیا ہے؟ ہم ہوتے تو کہتے ہیں ان کی ٹانگیں توڑ، ان کو الٹا لٹکا لو، ان کی چمڑی ادھیڑ دو. کہا نہیں، وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. تعفو عفو، در گزر، فوراً ایکشن نہیں، ٹائم دو، سپیس دو، اگلے کو پچھتانے کا، ندامت کا، اس کو احساس ہو جائے کہ اس نے غلط کی. فعفو وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا. صفا آپ کو پتہ ہے، آپ کہتے ہیں یہ کتاب کا صفا، وہ جو ورک ہوتا ہے اس کی دونوں سائڈیں ورک کہلاتی ہیں، وہ ایک سائڈ اس کی پیج ہوتی ہے، رائٹ پیج ہے، لیفٹ پیج. جب آپ پیج پلٹ دیتے ہیں تو آپ کو اس طرف لکھا ہوا نظر نہیں آتا. اللہ کہہ رہا ہے صفا پلٹ دو، اب اس غلطی کی چٹنی مت بناؤ، پلٹ دو. تم روز نہیں دیکھتے میں پلٹتا ہوں تو تم جی رہے ہو، تو اللہ تمہیں چلنے دے رہا ہے، در گزر کرتا ہے، تمہیں توبہ کی گنجائش دیتا ہے، موقع دیتا ہے ندامت کا، کہ کہیں نہ کہیں سے ندامت ہوگی اور یہ پلٹ کر آئے گا. وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا، دیکھا اندیکھا کر دو. اور مغفر کہتے ہیں ہیلمٹ کو، جو آپ کے سر کو اوپر سے ڈھانپ لیتا ہے، بندہ پہچانا نہیں جاتا. مغفر وہ اوپر والا جو ٹوپا ہوتا، جو جنگ میں خود پہنا کرتے تھے، مغفر اس کو کہتے ہیں، اس کا نام ہے مغفر. کہ اس طرح معاف کرنا کہ پردہ رہے اس کا، اس لیے کہ بندہ توبہ کر لیتا ہے، اللہ توبہ قبول کر لیتا ہے، معاشرہ توبہ کبھی قبول نہیں کرتا. اللہ تک رہے گی تو بات ختم ہو جائے گی، معاشرے کو پتہ چل گئی اللہ نے معاف بھی کر دیا تو معاشرہ کبھی معاف نہیں کرتا. جب بھی آپ دین کا کام کرنے لگیں گے، کل ہو سکتا ہے کہ جس بیٹے کو آج آپ بدنام کر رہے ہیں وہ بہت بڑا مولوی بن جائے، جب ممبر پہ بیٹھے تو کہ اس کا باپ یوں کہا کرتا تھا. لوگ تو پھر تماشا بناتے ہیں. اپنے بچوں کو بدنام مت کریں، سمجھائیں انہیں، غلطی کا احساس ہونے کا موقع دیں انہیں، لیکن کبھی اپنے منہ سے اپنی اولاد کو بدنام مت کریں. ایک بندے نے آ کے اپنی بیٹی کے بارے میں حضور سے بات کی تو آپ نے اسے شاباش نہیں دی، آپ نے ڈانٹ دیا، آپ نے فرمایا تو بڑا برا باپ ہے، بے سل ابو انتا، بے سل والد انتا، تو بڑا برا والد ہے، اور تیری بیٹی کا حق یہ تھا تجھ پر کہ تو چھپا اس کے عیب کو. تو اولاد، سب کی اولاد تقریباً ایسی ہوتی، 19-20 کا ہی فرق ہوتا ہے. بعض میں اپنے بچوں کے کپڑے اتارنا شروع کر، بعض چھپا چھپا کے رکھتی ہیں. وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا، در گزر کرو، دیکھا اندیکھا کرو، بات بات پہ عدالت مت لگاؤ، محاسبہ مت کرو. لیکن اللہ ہمارے محاسبے نہیں کرتا. حرم کے اندر لوگ عین حتیم کے نیچے جیبیں کاٹ رہے ہوتے، یعنی اس سے بڑی وسعت قلبی کیا ہوگی؟ اللہ پاک کی رحمت کا اس سے بڑا مظہر کیا ہو؟ اس کے گھر آنے والے، اس کے مہمانوں کو لوٹا جا رہا. آپ کے گھر کوئی مہمان آئے اور آپ کی جوتی چوری ہو جائے، اس کی جوتی چوری ہو جائے آپ کے گھر سے ہی، تو کیا گزرتی؟ میری مسجد میں کوئی بندہ جب آ کے کہتا ہے بیل دے کے کہ میری کوئی چپل اٹھا کے لے گیا ہے، تو میں اسے کہتا ہوں یہ میرے والی لے جاؤ تم، اس کی مرضی ہوتی ہے واپس دے جائے نہ دے جائے، لیکن یہ کہ دے دیتا ہوں میں اسے کہ کوئی بھی گھر سے باتھ روم سے اٹھا کے دے، یہ لے جاؤ گزارا کر لو. لیکن مجھے بڑی شرمندگی ہوتی. بعض دفعہ ہم دو چار جوڑے مینار میں اسی لیے رکھتے بھی ہیں کہ چلیں کوئی بندہ کسی کی جوتی اٹھائی جاتی تو. اللہ کے گھر میں آئے حاجیوں کو وہ لوٹ رہا ہے اور اللہ در گزر فرما رہا ہے. بڑا جو ہوتا ہے نا، بڑا وہی ہوتا ہے جس کا دل بڑا ہوتا ہے. اللہ اکبر ہے، وہ سب سے بڑا ہے، اس لیے سب سے زیادہ معاف کرتا ہے، سب سے زیادہ درگزر کرتا ہے، پردے رکھتا ہے. تو گھر میں بھی انا کو نہیں آنے دینا چاہیے. ادعو الی ربک، ہم سے بھی ٹوٹتی ہیں، اولاد سے بھی ٹوٹیں گے، بیوی سے بھی ٹوٹیں گے، لیکن اس کو
अना का मसला नहीं बनाना, उनको इसलाह का मौका देना। इसी तरह अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी, मेरे वाली दावत जिसने दी, यानी मैं भी और मेरे वाली दावत देने वाले भी बसीरत पर कायम है। अला बसीरत अटकल पच्चू नहीं है, कोई फलसफे नहीं है, फलसफे बदलते रहते हैं। इसलिए हमारे यहाँ जो कहा फलसफा ये है वो, उसके लिए हमारे यहाँ जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है वह हिकमत ये है। फलसफे तब्दील होते रहते, दीन में हिकमत, अल्लाह ने अपने रसूल पर किताब व हिकमत नाजल फरमाई है, फलसफा नहीं नाजल फरमाए। अला बसीरतिन, ये उर्दू का लफ्ज़ है बसीरत। मैं और मुझे फॉलो करने वाले जो ये दावत देंगे वो बसीरत पर कायम है। ये है सिराते मुस्तकीम, बसीरत। हमारे यहाँ आम तौर पे ये होता है कि जब हम किसी ख़ास जमात के साथ मुंसलिक हो जाते हैं तो फिर हमारी दावत भी उस जमात की तरफ होती है, और कुछ कंपलियंस ऐसी हैं इंसान के साथ कि उनसे मफर नहीं है, नेक हो या बद वो लाजमन उसका हिस्सा बनता। आप मिर्चें पीसने वाली चक्की के पास से गुजरें तो नमाजी को भी छींक आएगी, बगैर नमाजी को भी आएगी, दाढ़ी वाले को भी आएगी, बगैर दाढ़ी वाले को भी आएगी, उसमें कोई ख़ास तख़सीस नहीं, एक जैसा रिएक्शन होगा। जब हम किसी जमात का जुज़ बन जाते हैं तो उसके फिर साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, हमारी दावत उनके लिए ख़ास हो जाती है। हम जब तरबियत गाह में कहते हैं शिद्दा अलल कुफ्फार रहमाउ बैनहुम, तो यहाँ रहमाउ बैनहुम से मुराद होती है हमारी जमात के अंदर अंदर, हालांकि वो आयत नाजुल हुई है कलमा गो के लिए, सारे मुसलमानों के लिए, लेकिन हम तरबियत गाह में उसको इस्तेमाल करते हैं। जो हमारी जमात के आपस के साथी हैं वो आपस में तो बड़े रहमा हैं, शिद्दा अलल कुफ्फार, वो हल्का यारा तो बरेशम की तरह नर्म, वो यारा वही हैं जो हमारे जमात में, उन्हीं में कोई बीमार होगा तो हमने जाना है उसकी तमारदारी के लिए, उसी के यहाँ बच्चा पैदा होगा तो हमने उसको जाके मुबारक देनी है, एक दूसरे की दावत करनी। इंसान मादूद हो जाते, जमात का चश्मा लग जाता है, दूसरे मुसलमान नजर आए भी तो अपने से कम दर्जे के मुसलमान नजर आते, ब्लडी सिविलियंस हमारी जमात में नहीं है तो हैं तो पाकिस्तान ही बस, घटिया दर्जे के, ये साइड इफेक्ट। काम करना है लेकिन नज़र वसी रखनी है, सबको मुसलमान ही समझना है, सिर्फ हमारी जमात वाले मुसलमान नहीं, सारे मुसलमान, हमसे बहुत सारे दूसरे अच्छे भी हो सकते हैं। किसी के बारे में जजमेंट नहीं देनी, जमात की तरफ नहीं अल्लाह की तरफ बुलाना, किसी पे भी बैठ जाओ, दावत दें आप लेकिन उसको दुश्मनी में तब्दील मत करें। बहुत सारी एयरलाइंस जाती हैं आपके शहर में, किसी में भी कोई टिकट कटा ले, आप उसे ये कह सकते हैं कि जी हमारी एयरलाइन में ये सहूलतें हैं, इंश्योरेंस इसमें ज़्यादा, $2.5 लाख मिलते हैं, आप इसका टिकट लें, कोई हादसा भी हो गया तो आपके पिछलों के वारे नारे हो जाएंगे, आप सहूलत बता सकते हैं ना, आपने सीटें खुली हैं फलां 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 फला। लेकिन अगर कोई आपकी एयरलाइन में नहीं जाता तो आप लाउंज में उसकी नाक नहीं तोड़ सकते कि हमारी एयरलाइन का टिकट क्यों नहीं लिया तुमने, कभी दावत देखी आपने? ऐलान होता जाता है शाहीन वाले जाते हैं, एयर ब्लू वाले जाते हैं, इतिहाद वाले जाते हैं, PIA वाले उठते हैं, आप कभी लड़ाई देखी उनमें आपस में? ये होता है, ये सारे जन्नत में जाने वाले हैं कलमा गो, जिसको जो मिजाज होता है ना इंसान का अपना। ये जो डव्स होते हैं, हॉक्स होते हैं, झगड़ालू, वायलेंट, ये बंदे के बस की बात नहीं होती, आपका काम है उसे उस काम के लिए मुंसलिक कर दें, उससे वो काम ले लें। खालिद इब्ने वलीद रज़ियल्लाहु हुज़ूर ने हाफिज नहीं बनाया, कलमा पढ़ाया और हाथ में तलवार दी और कहा कि ये तलवार कौन सी है,
ये सैफुल्लाहुल मसलूल है, ये अल्लाह की तनी हुई, काफरों पर अल्लाह की तनी हुई तलवार है। वो कहते हैं इसीलिए उन्हें मैदान जंग में शहादत नहीं मिली, क्योंकि ये तलवार का टूट जाना था और अल्लाह की तलवार को टूटना नहीं था। उमर फारूक रज़ील तला, अबू बकर सदीक रज़ील तला, दोनों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत याफ्ता हैं, लेकिन आपने फरमाया उमर तेरा हाल नूह अलैहि सलाम वाला है, जिन्होंने कहा था रब ला तजअल अल अर्द मिन अल काफिरीन दय्यारा, ऐ अल्लाह काफरों का कोई घर ना छोड़ ज़मीन पर, और अबू बकर तेरा हाल ईसा अलैहि सलाम वाला, दोनों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत याफ्ता, वायलेंट तरबियत, अल्लाह के रसूल गर्दन ना मार दूँ इसकी, ज़रा सा किसी ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी कर, ज़रा सा किसी को हुजूर ने डांट दिया तो फरमाया अल्लाह के रसूल गर्दन ना मार दूँ इसकी। आपने फरमाया शायद नमाज पढ़ता हो, शायद नमाज पढ़ता हो। उसने कितनी बड़ी बात कह दी कि ये माल आपके बाप का माल नहीं, हाथ खोल कर दें ज़रा, कितनी बड़ी बात है। और उमर फारूक कहते हैं गर्दन मार दूँ इस मुनाफिक की, आपने फरमाया शायद नमाज पढ़ता हो। और आप ये जो आजकल के जो मुसलमान हैं जो जिहाद कर रहे हैं, जो दीन को बदनाम कर रहे हैं, नमाजियों समेत मस्जिद उड़ा देते हैं जुमे वाले दिन, पहले सब में बैठ कर धमाका करते हैं, आप इसको इस्लाम कहते हैं? ये मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीन नहीं है, ये पागलों का है, ग्रोह है, भेड़ियों का, जो इस उम्मत के दुश्मन है, नबी के दीन को बदनाम कर रहे हैं। कहीं ना कहीं वाका हो जाता है और इस्लाम का गुड्डा चढ़ जाता है। ये कहाँ से निकले हैं, ये लार्वे प्यूपे कहाँ से आए हैं? हमने इनको पढ़ाया है, हमने इनको पढ़ाया है। ये बारूदी सुरंगे मुआशरे को हमने दिए, हमारे मदारस से निकले हैं, और अभी भी हम नहीं मानते, खुलकर कभी उनकी तरदीद नहीं करते। अल्लाह पाक ने दायरे मुकर्रर किए बड़ी हिकमत के साथ, हमने सिर्फ तर्जमा पढ़ा और उम्मत पर चढ़ दौड़े। या अय्युहल लज़ीना आमनू अलैकुम अनफुसकुम, सबसे पहला स्टेप यही है, ईमान वालों तुम्हारे जिम्मे तुम्हारा अपना आप, अपने मामलात सुधारो, अपने माँ बाप के साथ अपना सलूक देखो, घर वालों के साथ अपना सलूक देखो, रिश्तेदारों के साथ अपना सलूक देखो, पड़ोसियों के साथ अपना सलूक देखो। तुम्हारे दिलों में इंसान की हमदर्दी है, अपने मुंह से निकाल के लुकमा किसी को खिला सकते हो? ये तुम नहीं कर सकते, गर्दने तुम उतार सकते हो। एक डॉक्टर साहब हमारे फार्मासिस्ट थे, उनको डॉक्टर कहते थे, बसबा क्लिनिक में हुआ करते थे, तो वहाँ से फिर गाड़ी में आया करते थे हम, यहाँ दरस कुरान हुआ करता था डॉक्टर साहब के यहाँ हफ्ते वाले, तो वो नागा कर जाते थे, दो महीने तीन महीने बाद आ जाते थे। तो जाते हुए हमारे एक साथी थे मोहम्मद हसन अंजम साहब, उन्होंने उसे कहा कि यार ये तुम गायब क्यों हो जाते? वो कह लगे यार हमने बैत की थी जहाद की, ये दरसों की नहीं की थी, बंदा मरवाना सानू दसो, ऐ साढ़े को नहीं आया जाया जाना। ये बंदा हुजूर ने तुम्हें कसाई बनाकर नहीं भेजा, इन्ना मल मोमिन होना इखवातुन, मोमन आपस में भाई भाई हैं, कसाई कसाई नहीं है। खिला नहीं सकते तुम, गर्दन उड़ा सकते हो तुम। उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु गवर्नर से पूछा कि तुम्हारे यहाँ जब चोर पकड़ा जाता है तो क्या सजा देते हो तुम? हज पे बुलाया करते थे सारे गवर्नरों को, और आपको पता है हर जगह से लोग आज ही आया करते थे, मीना में या अरफात में लगा करती थी अदालत, गवर्नर को खड़ा किया जाता, कहा जाता कि इसके इलाके के बंदे इधर ही देखो, कोई शिकायत है तो बयान करो। आपने उसे पूछा कि तुम्हारे इलाके में चोरी हो तो क्या करते हो? उन्होंने कहा जी हाथ काट देता हूँ। आपने फरमाया तुम्हारे इलाके में अगर कोई भूखा मर गया ना तो मैं तुम्हारा हाथ काट दूँ, ये बात याद रख, भूख चोरी करवाती है, पहले सदे जराए करो, वो जरिया रोको चोरी का, फिर जब चोर चोरी करे पेशे के तौर पर फिर उसका हाथ काटा जाएगा। तो पहले हमदर्दी करो लोगों को, देखो अपने यहाँ कोई गरीब है उसके बच्चे पालो, ब्रिलियंट बच्ची है फीस नहीं है
तुम कर सकते हो, तुम उसकी फीस दो, कहो कि बच्चे को ज़ाया मत करो, किसी मैकेनिक के पास मत डालो, स्कूल में डालो, मैं पैसे दूंगा, फिर उसको माशरे को एक अच्छा इंसान दो। पूछते नहीं ज़िंदगी में कौन मरा है, कौन जिया है, किसी के पास इलाज के पैसे हैं नहीं है, बच्चे पढ़ाने की है तौफीक नहीं है, लेकिन जब उसकी शादी होगी तो पहुंच जाएंगे, वो ढोल नहीं बजाना भाई, ओए फलां काम नहीं करना, तुम मामे लगते हो, तुम कौन हो तुम? कभी तुमने हमें पूछा नहीं कि हम किन हालात से गुजरे, आज तुम इस्लाम का लेके तलवार हमारे सर पर, फलां मत करो, फलां चलो जाओ अपनी छुट्टी करो, ज्यादा ज्यादा यह है कि तुम हमारे शादी पे ना आओ। पहले कोई ताल्लुकात तो कायम करे ना, आप इंसानियत तो दिखाए ना, ताकि कोई आपका एहतराम करे, हाँ यार ये वाकई हमारा मुखलिस है, हर मुश्किल वक्त पे हमारे, तब वो बात मानेगा। इसको कहते हैं तालीफ कल्ब, कल्ब को नर्म करना। इसके लिए यहां तक कि ज़कात में भी मद रखी गई है कि अगर आप ये समझते हैं कि आपके साथ किसी ईसाई का इंटरेक्शन है तो आप देखते हैं वो उसका बच्चा बीमार है, वो बीमार है, या बीवी बीमार है, या गरीब है, वो बच्चा पढ़ाना चाहता है, आप उसकी फीस उस ज़कात में से दे सकते हैं, आप उसके दवाई के पैसे उसमें से दे सकते हैं, उसकी बच्ची की शादी है आप उसमें से ज़कात में से उसके खर्चा दे सकते हैं उस बच्ची की शादी का। ये है तालीफ़ कल्ब, आपने मोहब्बत का पौधा दाना बीज उसके दिल में लगा दिया, अब सब्र करें उसको फल देने दें। दूसरे दिन से किताबों का थोबड़ा मत पकड़ा दें, उसे पता चल जाएगा कि ये मछली को आपने चारा डाला है, छोड़ दें उसके हाल पर। नेकी मरती नहीं है कभी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाहुम्मा ला तजअल फाजिरिन अलैया यदन फयुहिब्बुहु कल्बी, अल्लाह किसी फाजर फासिक शख्स का मेरे ऊपर एहसान ना होने देना, मेरा दिल उससे मोहब्बत करने लग जाएगा। जो आप एहसान करता है ना, ऑटोमेटिकली इंसान का दिल उससे मोहब्बत करने लग जाता है, मोहब्बत आपने बो दिया किसी के साथ अच्छा सलूक करके, आज नहीं तो कल वो शख्स मुसलमान हो जाएगा, मुतमैन रहे आपने एक इमेज बना दी है। लेकिन हमारे यहाँ क्या है कि जी उनका गिलास भी अलग रखा हुआ है आपने, वो मिट्टी का टोपा सा प्याला सा, उसी में उसने पानी मांगना है तो आपने पानी भी उसी में देना, अपना पांडा चुक के लिया, लस्सी मांगनी है तो भी आपने अपना पांडा चुक के लिया, वो अपना पांडा क्या, वो कुत्ता है, आदम का बेटा नहीं तुम्हारा भाई है वो, या यो नासो ना खलक ना कुम इंजा कर इन वनसा, एक माँ और एक बाप से तुम पैदा किए हो, वह जालना कुम शोबन व कबाइला लितार, चाय भी देनी है तो उसी में देनी है, तो वो कैसे मुसलमान होगा, तुमने उसे रखा ही वो कुत्ता बना के, कभी अपने में शरीकों ने दिया, कभी अपने बर्तन में, दिल तो खुला करो ना, दिल तो मुसलमान वाला करो ना, तुम अपने दिल में उसको नहीं आने दे रहे, जन्नत में तुम चाहते हो वो जाए, ये निफाक है, पहले अपने दिल को जन्नत बनाओ ना, उसको इधर दाखिल करो, उससे जन्नती वाला सलूक करो, झाड़ रहे हो उसको कि तुम कल क्यों नहीं आए काम पर या क्यों नहीं आई काम पर, आपको पता है कि उस वो बीमार भी है बेचारी, उसकी एज आपसे ज्यादा है, उसको भी शुगर है, उसको भी ब्लड प्रेशर है, आपने कोई दवाई के पैसे दिए हैं कि चल कोई बात नहीं ये ले अस्पताल चले जा भाई ये चली जाओ, नहीं हमारे यहाँ ये चीज़ है ही नहीं, हम एक क्रीड बन गए कि हम मुसलमान एक नस्ल हैं, जिस तरह यहूदी एक नस्ल थे, यहूदी नहीं किसी दूसरे को घुसने देते, इसलिए वो दावत भी नहीं देते, इसलिए कि यहूदियत नस्ल है, यहूदा की औलाद है वो किसी भी मजहब में चले जाएं उनकी नस्ल बाकी रहती है। हम भी अब नस्ली मुसलमान बन गए हैं कि हमारे यहां मुसलमान वही होगा जो मुसलमान के घर पैदा हुआ, बस किसी बाहर वाले के इस्लाम में आने के इम्कानात बड़े रेयर हैं, दो वजूहात की वजह से, एक तो हमारा हुस्ने सलूक सोशल जो हमारा बिहेवियर है, दूसरा जो इस्लाम का इमेज हम पेश कर रहे हैं। आजकल आपको पता है मुसलमानों के पास अपना लिटरेचर पढ़ने का टाइम नहीं,
दूसरे क्यों लिटरेचर पढ़ेंगे? आजकल लिटरेचर पढ़ने का ज़माना नहीं है, उनके पास इतनी इतनी मोटी किताबें और तफसीरें पढ़ने का नहीं। आप कॉपी पेस्ट कर दें, इतनी बड़ी पोस्ट कोई नहीं पढ़ता बाबा, लोग बंदे पढ़ते हैं। आप पर हुज्जत और आपका ज़िम्मा वो बंदा है जो आपके ऑफिस में काम करता है, जिसके साथ आपका इंटरेक्शन है। क़यामत के दिन आपसे उसके बारे में पूछा जाएगा कि केनिया के किसी मुसलमान के बारे में, अमेरिका के किसी मुसलमान के बारे में आपसे नहीं पूछा जाएगा। कहा जाएगा एक बंदे ने 10 साल 12 साल 18 साल तेरे साथ दफ्तर में काम किया है, तूने इस्लाम की दावत कैसे उसे पेश की? लोग कहते हैं जी कौन सी किताब दूँ? मैंने कहा किताब ना दो, किरदार दो उसको। हमदर्दी करो, प्यार करो, दयानतदारी बरतो। वो तुम्हें रीड कर रहा है, उसकी नज़र तुम्हारे ऊपर है, तुम नमाज में घंटा लगा के आते हो, उसे पता बेईमानी की है इसने, ये काम चोर है, नमाज के नाम पर इसने पखंड किया हुआ है। जब तुम एक्स्ट्रा एक घंटा दोगे कि यार मैं नमाज में जो वक्त लगाता हूँ, मेरा वो दयानत का तकाजा ये है कि मैं टाइम वापस करूँ कंपनी को, तो वो कहेगा बदला दयानतदार है। उसने ने फरमाया ला ईमान अले मन ला अमानत लहु वला दीन अले मन ला अहद लहु। तुमने एग्रीमेंट साइन किया 8 घंटों का, दरमियान में से आधा घंटा चोरी करके तुम अल्लाह को दे देते, समझते अल्लाह खुश हो जाएगा। ये तो पाखंड हो गया ना। मैं मैकेनिक के पास गाड़ी ठीक कराने मुस्तफ़ा, उसने मसला पूछा मुझसे, कहता मैं जा रहा था तो 100% का नोट जो है वो नीचे पड़ा हुआ था, मैंने एकदम उसके ऊपर पाँव रख दिया, फिर मैंने दाएं बाएं देखा और तस्मा बांधने के बहाने नीचे झुक के उसको उठा लिया। आगे जाके मैंने 10 जो है वो टके निकाल के वो दरगाह थी वहाँ रखे, 90 मैंने खा लिए कि बाक़ियामत वाले दिन बाबा और मैं दोनों एक ही खाते होंगे। बाबे को भी उसने साथ उसी कश्ती में सवार कर ली कि चलो अल्लाह का वली है, थोड़ी सी छूट हमें भी ले देगा। ये करते ये है हमारे, तो उसके साथ उसके यहाँ बच्चा पैदा होता है, आप खुश हों, वो आके आपको मिठाई देता है, टॉफ़ी देता है, आप ले लें, शुगर का बहाना करने की ज़रूरत नहीं है, आप ले लें खाना जायज़, कोई मसला। बीमार है, गायब हो जाता है, पूछें क्या मसला था, बीमारी थी, तबीयत कैसी है, बिल्कुल भाइयों की तरह सलूक करेंगे आप तो वो भाई बनेगा। ये दावत का तरीका, किताबों वाला दौर खत्म हो गया मेरे भाई। कुल अमलू, अमल करो लोग तुम्हें देखेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई सफा पर किताब पेश की थी या किरदार पेश किया था, कैफा वजदतुमूनी, ये नहीं कहा ये कुरान है ये ले जाओ पढ़ो, तुमने मुझे कैसा पाया। ये बात किससे कही है? दुश्मनों से कही है। आप जरा ये अपनी बीवी को कह के देखें कि तू आज बिल्कुल बगैर किसी रू रियायत के मेरी गलतियां मुझे बताओ, थोड़ी देर के बाद आपका चेहरा सुर्ख होना शुरू हो जाएगा। और बस कर, औलाद से कहें कि बेटा अगर तुम्हें मेरे बारे में कुछ शिकायतें हैं तो बयान करो, थोड़ी देर के बाद देखें आपका पारा कैसे चढ़ता है। ये आपकी बीवी आपकी औलाद है, दुश्मनों के सामने खड़े हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते हैं फलां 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 कबीले के लोगों तुमने मुझे कैसा पाया, कैफा वजद तुमोन। इस किरदार पर खड़ा है कुरान। या तो उस दिन कोई उठ के एतराज कर देता, उस पर हुज्जत कभी कायम ना होती, भाई मुझे इतराज है आप ऐसे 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 लादा हम आपकी बात नहीं मानते। ये आज के जो लोग गैर मुस्लिम है ना, ये गैर मुस्लिम है, नॉन मुस्लिम है, काफिर नहीं है। काफिर वही है जिस पर इत्मामे हुज्जत हुआ है। आज वो भी अल्लाह के हुजूर आ जाएंगे, हम भी चले जाएंगे। ला हुज्जत बैनना व बैनकुम, अल्लाह यजमाउ बैनना व इलैहिल मसीर, अल्लाह के सामने हम सब ने जमा होना है, हमारे दरमियान कोई झगड़ा नहीं है। वो कहेंगे अल्लाह पाक, मक्के वाले कुछ नहीं कह सकते। इसलिए कहा गया था या तुमने जीना है तो इस्लाम कबूल करना है, तुम पर हुज्जत तमाम हो गई है, वरना मरने के लिए तैयार हो जाओ, 4 महीने की मोहलत। इसलिए कि उन्होंने खुद उस हस्ती पर कोई एतराज नहीं किया था जिसने कहा था कैफ वजदतुमूनी,
यह किरदार। अब हम ये बात कह सकते हैं दूसरी कौमों को, और तुम क्यों मुसलमान नहीं होते हो, तुमने हमें कैसा पाया, वो कहेंगे सबसे ज्यादा दो नंबर काम तुम करते हो, दवाइयां तुम्हारी जैली, खून तुम्हारा जैली, तुम तिब्बत स्नो बेचते हो वो भी सूखी हुई, तुम किन्नू बेचते हो नीचे सारा कचरा रख के ऊपर थोड़े से किन्नू रख देते हो, तुम आम बेचते हो गले सड़े, तुम कैफा वजह तुम उन्हें हम कह सकते नहीं कह सकते, इसलिए तुम हमें हुज्जत भी नहीं होता। वो कह गया अल्लाह पाक इनकी कोई बात मानने वाली थी, हर बात ये झूठ कहते थे, इनका वजीरिया तुम झूठ बोल देता था पार्लियामेंट में खड़े होकर कहते थे तो बयान है, और अबू सुफियान काफिर है और कैसर के दरबार में खड़े होकर कहता है मोहम्मद में कोई ऐब नहीं है, दुश्मन है उसका साला, उसका ससुर हुजूर के हाथों मारे गए, जानी दुश्मन है, कबायली दुश्मनी है, सदियों से दुश्मनी है। कैसर के दरबार में कहता है उस बंदे ने जिसने ये नबूवत का दावा किया उसमें कोई ऐब नहीं। उस दिन कहा उस कैसर ने कि फिर ये जिस जगह मेरे दो पांव हैं अल्लाह की कसम यहां तक उसका दीन पहुंचे। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।